चाहे महिला हो चाहे पुरुष हो, यदि छींक आने पर, खांसी आ जाने पर उनका पेशाब निकल जाता है। ख़ासकर ये जो प्रॉब्लम होता है ओल्ड एज में होता है या 50 साल के बाद होता है। बहुत कॉमनली फ़ीमेल में मिलता है और मेल में लेकिन फ़ीमेल में ज़्यादा मिलता है। तो यदि छींक आने पर, खाँसने पर यदि आपको पेशाब हो जाती है, पेशाब निकल जाती है, तो इसके लिए होम्योपैथिक बायोकेमिक मेडिसिन आप यूज़ कर सकते हैं। नाइट्रम म्योर 12x, नाइट्रम म्योर का 12x लेना है, जिसकी आपको 4 गोली सुबह, 4 गोली दोपहर, 4 गोली शाम लगातार आपको कुछ दिन तक लेना है, ताकि ये जो समस्या है या जो छींक और खाँसते में जो पेशाब हो जा रही है वो आपकी बंद हो जाए और उसमें आपको ये दवा रेगुलर जब लेंगे आप, तो बहुत अधिक लाभ आपको मिलेगा।